हेलो गाइस, आपका फिर से स्वागत है माउंट लेजेंड सोहन में। मैं करने वाला हूँ आज हीमेन की पावर टेस्ट और सिस्को की पावर टेस्ट। तो ये रहेगी हमारी सिस्को की शॉर्ट एयर राइफ़ल, जो कि इसका भी साउंड टेस्ट करने वाला हूँ, और दूसरा है ये हीमेन का। तो दोनों का हम साउंड टेस्ट करके बताएंगे किसका पावरफुल साउंड आता है। अभी मैं करके बताने वाला हूँ आपको। तो दोस्तों, हम पैलेट लगा देते, साउंड कॉक लगाते देते दोनों में। तो इस टाइप में ऑपरेट होगी। ठीक है दोस्तों, इधर पैलेट लग जाएगा, ये देखिए। ठीक है, और ये हो गया अपना साउंड कॉक, ये आगे की तरफ लग जाएगा। ठीक है, इसमें लग चुका साउंड कॉक। अब ये है सिस्को में लगा रहा हूँ मैं, और पैलेट ये रहेगा, देखिए नॉर्मल साइज़ में, ये इधर लग जाएगा। ठीक है, और इसमें भी दोस्तों कॉक डाल दिया हमने। और तो भाई साउंड तो आपने देख ही लिया है, दोनों का ही पावरफुल साउंड है। आपको कौन सा अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, किसका साउंड अच्छा है। और आपको ख़रीदना है तो दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, और नेक्स्ट वीडियो में आपको फिर से मिलेंगे।